Greeting of the day to all of you. I'm Mamta Sagar from Department of Bioinformatics. So we'll teach you today what is statistics, introduction and definitions. History. The origin of the statistics have been started from the days of the Chandragupta Maurya, when the government used to collect the data and information about wealth and population of the state. So this is whenever the wealth and the population had been calculated for any state, so they use the statistics to analyze the data about the wealth and population, how much they have earned. So that has been used, the statistics has been used to characterize the wealth and population of the state. So later on, during the period of Akbar, Raja Totalmal formulated a system. So that was used to collect the land agriculture data. So here you can see the within the India, within the Indian countries, Indian state, we have practiced the statistics since the old time. Captain John Grant, known as the father of the vital statistics. Vital means related to the living organism. So he had studied about the birth and death. These are the famous name of the mathematicians: B. Pascal, P. Fermat, James Bernoulli, Demeneau, Laplace, Gauss. Gamblers, like Chevalier de Mayer. So these are the name of famous mathematicians who have contributed in the field of the modern statistics. Francis Galton is another name. Carl Pearson is the famous name in the statistics. They have worked on the regression and correlation. In the coming classes, we will discuss about these topics. R.A. Fisher, who is known as the father of the statistical methods of applied statistics, especially in the area of genetics, biometry and agriculture. So here you can see R.A. Fisher has contributed to the development of the statistics in the field of genetics, biometry and agriculture, or in all biological area. So he has a prestigious place in the field of statistics. Okay, now we will discuss about what is statistics. Okay, can anyone of you tell me what is the difference between mathematics and statistics? Mathematics, you know, you have studied the introductory part of statistics in the high school. Okay, and mathematics since your childhood. So can anyone of you tell me about the, now nobody can be allowed in the class. Okay. Can anyone of you tell me about the, what is the difference between mathematics and statistics? Any one difference? Okay. Any one difference? Like 4 plus 2 is equal to 6. This is the simple mathematics. Okay. 4 plus 2. Okay. So if I ask you what is the population of Kanpur, can you tell me? Okay, there will be some number. If I ask you about what is the population of Kanpur University, what is the population of Kalyanpur area, what is the population of Kakadev, okay, there will be different numbers, okay, different, yes, numbers. Ma'am. So we can add up all these numbers and this will give you one number, okay? But this is the simple mathematics, like we have added the values and what that is the population of the country, okay? So using the one number, we can denote the population of the country. But if we want to show the similarities and differences among the data characteristics, there is a large number of data sets.
And if we want to characterize those numbers by using one numbers, how can we? For the India, we calculate the population by adding up all the population data of different states. Okay, so that is simply the total calculation, like total number of the total population. What is the total population of India? Okay, but if you want to study about the population dispersion or population, how much cities concentrated, किस सिटी में कितने हैं या किस तरह से उनकी स्प्रेडिंग है, डेटा की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ठीक है. एंड एनी वन वॉन्ट टू शो दैट डेटा, सो नो वन कैन शो दैट डेटा यूजिंग द डिफरेंट नंबर्स. और मैं कह सकती हूँ आपको कि मैं बहुत सारा एक टिपिकल सी टेबल मैंने यहाँ पे शो नहीं किया है, एक डिफिकल्ट सी टेबल, बहुत सारा उसमें डेटा. कैन यू रिमेंबर द डेटा ऑफ टेबल और डिफरेंट नंबर्स? कैन एनी वन ऑफ यू रिमेंबर द पॉपुलेशन डेटा किसी भी स्टेट का? आपको याद है किसी को? किसी को याद है किसी स्टेट की पॉपुलेशन? डू यू रिमेंबर एनी डेटा अबाउट द पॉपुलेशन? यस और नो? नो मैम. ओके, सो बिकॉज इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू रिमेंबर द पॉपुलेशन डेटा ऑफ ऑल द स्टेट्स और एवरीथिंग. Okay, suppose we have the 100 numbers and I am giving you today the 100 number. You just remember that. This is not the 1 to 100 number. जैसे कोई डेटा है और मैं आपको दे दूँ, पूरी क्लास के मार्क्स हैं और आप लोग मुझे याद करके बताइए. कैन यू डू दैट? पूरी क्लास के जो मार्क्स हैं उसको आप मुझे याद करके बता दीजिए कि ये 50 स्टूडेंट के मार्क्स आप याद कर सकते हैं क्या? So you will feel difficulty in that. Okay, so there is a need to characterize the data. हम किस तरह से characterize कर सकते हैं कि मैम इतने लोगों के highest number हैं 40 से ऊपर हैं, या इतने लोगों के, पाँच लोगों के marks क्या हैं? These are higher than 40 and 5 have got less than 20 ना, they have been failed in the examination. इस तरह से आप बता सकते हैं कि इतने लोग fail हो चुके हैं और इतना. सो दिस इज़ ऑल द स्टेटिस्टिकल इन्फ्रेंस. ये इन्फॉर्मेशन हम डराइव करते हैं फ्रॉम द डेटा. ये क्या बताता है? डेटा की कैरेक्टरिस्टिक्स को बताता है कि वी हैव कलेक्टेड द डेटा, देन वी कैन क्लासीफाई द डेटा. लाइक वी क्लासीफाई द मार्क्स इन द फर्स्ट डिवीजन, सेकेंड डिवीजन, थर्ड डिवीजन, फेल. सो वी यूज टू कैरेक्टराइज द डेटा. सो दैट इज समथिंग रिलेटेड टू द स्टेटिस्टिक्स. When we deal the huge amount of data, large amount of data, so we use the term statistics. Like marks of the 50 student you cannot remember, but you can take the average of those number. Average aap le sakte hain in each category. In the first division, among the first, those who have got the first division marks, you can take the average of those number. Unka average aap le lenge. ठीक है कि ये एवरेज आया है. जिनकी सेकेंड है, दोज हु हैव गॉट द सेकेंड डिवीजन ऑफ मार्क्स, सो यू कैन टेक एवरेज ऑफ दोज डेटा. एंड दोज हु हैव गॉट द थर्ड डिवीजन, दे कैन, यू कैन यूज द एवरेज नंबर. सो यू कैन यूज द थ्री नंबर्स टू शो दैट डेटा. ठीक है, टू शो द डेटा ऑफ 50 स्टूडेंट और 100 स्टूडेंट, यू कैन मेक द कैटेगरी फर्स्ट डिवीजन, सेकेंड डिवीजन, एंड यू कैन टेक द एवरेज ऑफ. सो यूजिंग द एवरेज वैल्यू यू कैन शो द डेटा. You can easily explain the data characteristics. So that is all about the statistics. Because you can't remember the 1000 numbers or 100,000 numbers, crores of numbers. So what you can do? You can calculate the average of that data. Means that is addition of all the number divided by n numbers. So that number can represent the thousand of value. Okay, so it becomes easy to analyze the data. अब हमारे पास में 100 numbers थी, लेकिन अब क्या है, हमारे पास एक number है. Now we only have the one number to show. Okay, so statistics का काम क्या होता है? When we are dealing the huge amount of data, so in the biological experiment the lot of data has been generated. On the NCBI you can see there are the lot of
experimental data that is available on the website of NCBI, National Center for Biotechnological Information. So there you can see the lot of information about the experimental data also, or about the bioassay, about the nutritious proteins, about everything you can see the data. Okay, so we need to do the statistical analysis for those data, because data is huge and that is very large amount of data, is very difficult. So this is the problem of today. Big data analytics jo field hai, that has been arising. Okay, so in the future there will be the more scope of that big data analytics. So we are currently we are facing this problem. So there is a requirement of the statistical analysis. So what is statistics? That deals with the collection, classification, tabulation, analysis and interpretation of data. Collection, obviously we collect the data from the experiment. Whatever experiment we do or scientists have done, they have deposited the data to the lab, in the repository, data repository or databases. Okay, so data collection, they can classify, or the scientists or their helper, they used to characterize the data, classify the data. The classification. Okay, classification, what is the classification? Like you can see the analysis of food in the presence of oxygen, or analysis, okay, an effect of the oxygen or carbon dioxide on the food components. So this is the experiment you can do, ki how the food what will be the characteristics of the food in the presence of oxygen, and what will be the characteristic of food in the absence of oxygen. So in the presence of oxygen, the food will not be spoiled, but in the absence of oxygen, the food will be spoiled. So that is, this is the difference. So we need the we need to classify the data. That is the same food, but behave differentially in different conditions. Okay, so there may be the different classification scheme ki how we want to analyze the data. First you should have the data, you should have the problem, you should have any problem. You can take any simple experiment, like I have given you the example of the food spoilage. So in the presence of oxygen, the generally the food will not be spoiled in the one day. Okay, but in the absence of oxygen, food can be spoiled within the few hours. If you do not provide the any oxygen, the food will be spoiled. And the protein, the food that contain the more protein, that used to get spoiled very easily. So this is the one example how we can classify. So according to our scheme, it depend on the scientist, it depend on the student or the observer, जो भी एक्सपेरिमेंट करने जा रहा है, ठीक है, वट एवर प्रॉब्लम वी हैव, वी वॉन्ट टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम इन द लेबोरेटरी, देन वी आर कैरिंग आउट ए एक्सपेरिमेंट अकॉर्डिंग टू अवर हाइपोथेसिस, वट एवर हाइपोथेसिस वी वॉन्ट टू प्रूव. सो दैट इज द वन एग्जाम्पल, वी यूज टू कलेक्ट द डेटा, देन वी हैव टू टेक द वेरिएबल टू करेक्ट. वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल की वैल्यू चेंज होती है. ओके, हमें कोई ना कोई फीचर लेना पड़ेगा कि हाउ वी कैन शो द फूड स्पॉइलेज. फूड स्पॉइलेज, हाउ कैन वी शो द फूड स्पॉइलेज? फूड स्पॉइलेज इज कैरेक्टराइज बाय द प्रेजेंस ऑफ टॉक्सिन्स. सो वी नीड टू नो अबाउट द टॉक्सिन्स, हाउ द टॉक्सिन्स बिहेव, व्हाट आर द मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द टॉक्सिन्स. ओके, वी नीड टू एनालाइज, वी नीड टू हैव द प्रायर इन्फॉर्मेशन. Okay, or if we do not have the prior information, then again we need to do the experiment about the what are the toxin that is present in the food. So we need to collect the data, whatever experiment we carry out in the laboratory. So food spoilage is characterized by the presence of microorganisms or toxins. The more microorganism means more anaerobic bacteria causes the food spoilage. So this is one example that I am giving you. You can take the another example also. So on the basis of the experiment, we can classify our data. We can tabulate the data. We will make a table
इसको हम कैसे करेंगे फिर, एक टेबल बनाएंगे, कॉलम में ले लेंगे प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, दिस विल बी द कॉलम, देयर विल बी द कॉलम, ओके, एंड इन द रो यू विल टेक द डिफरेंट रिकॉर्ड, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड्स, इन द रो यू कैन टेक द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द फूड्स लाइक टी, कॉफी, pulses, vegetables, so you can take the different type of food and you can see the effect of the oxygen on the food. Okay, in the column you have to take the variable. What is the variable? Presence of oxygen or absence of oxygen. So this is a variable. Variable kya hota hai? What is variable? That vary karta hai wo. Vary according to time. The value of the variable will vary according to time. So that was the one example. Here they have given the one example of the rainfall of various places are collected. The knowledge of the rainfall in the past can be of great use to farmers. After data collection, data is tabulated and classified. Okay, so this is the simple statistics. Statistics is referred to numerical fact relating to any phenomena in social, curious sciences, fact and figures pertaining to population production, national income, profit, sales, okay, and rates. This is the rates actually. Family pattern, dowry system, animal kingdom, plant life, microbial life. So these are the examples of system. Okay. What is the statistic that refer to the numerical fact? Fact and figure. Facts and figure. Fact means that is actual fact, real facts. Facts means that has been observed by any experiment, any device, experimental device, or it should be sensed by the six sense like eyes. अलग अलग तरह का data हो सकता है, देखने वाला हो गया picture, और हमने visualize किया है या हमने sense किया है. If you want to know about the texture of the chair, we have to touch. We need to touch that chair. It is made up of iron or it is made up of wood. So what is fact? If we have tested that chair is made up of wood or iron, what is the fact? If we have tested, हमने touch किया और हमने बताया, तो that is the fact. That is the data. डेटा शुड नॉट बी टेकन, ऐसे नहीं कि हमें किसी ने बता दिया, इफ समबडी हैज टोल्ड मी कि वो ऐसा है, वो ऐसा है, दैट इज नॉट द डेटा. सो डेटा, द सोर्स ऑफ डेटा इज इम्पॉर्टेंट, सो दैट इज द एक्चुअल डेटा. डेटा शुड बी एक्चुअल, फैक्ट होने चाहिए. तो फैक्ट क्या होता है, डेटा क्या होता है, वॉट इज द डेटा, दैट इज एक्चुअल फैक्ट, क्योंकि रियल फैक्ट है, ट्रूथ है, दैट इज द डेटा. Facts and figures pertaining to population production. Okay, अब हम figures बना सकते हैं. Figure we can draw from the fact. First we should have the fact. Actually facts are important. On the basis of facts we can draw the figures. कि student of 50 marks has been decreasing year by year. Students of 50 marks of the students has been increased this year. Last year marks कम आए थे, इस साल ज़्यादा आए थे. तो these are the figures. तो how we can show? Using the diagram we can show, we can collect the data for 5 years, we can show ki how the marks are increasing or decreasing. Is tarah se hum show kar sakte hain. Ya rainfall ko hi hame calculate karna hai, to rainfall, what was the rainfall during the last 5 years, so we can calculate and we can draw the figure also year wise, and then we will came to know how it keep on decreasing or increasing. So rainfall we can predict. So fact and figure. So figure is derived from the facts. So facts are important. Facts should be taken very seriously. So it can be from any system, from economical or different types of systems. Okay, animal kingdom. So this is the biological field, plant life, microbial life, or food or nutrition also. Like you are the student of food and nutrition. So it can be derived from the food also. So source may be vary, but the how we should take or derive the data, that is the method should be used carefully. Instruments, it should be given by the instrumental reading,
we will have the another lecture in the detail about the data. So because facts are important. Okay, so today we are only discussing about the introduction of the statistic. Word statistics were derived from either the Latin word status or Italian word statista, both meaning a politics. Status, आपने नाम सुना है? Have you heard this name? Status. Status means actual status क्या? What is the present state? So using the statistics, you can so statistics show what is the current state, what it says, what the data says. If we have the thousand of value, what it says? क्या कहती है वो वैल्यू? बहुत सारी वैल्यूज नंबर हमारे सामने हैं, लेकिन वो क्या एक्सप्लेन कर रही है, क्या उससे पता चलता है? What status it shows? Like we used to see in the news, weather forecasting, but that is a prediction. How it is given? It is given on the basis of fact, prior fact. Prior fact होते हैं, prior fact को we compare with the present, then the status has been predicted. Status हम ऐसे predict करते हैं, ठीक है? So it is derived from the Latin word status or Italian word statista. Okay. In Hamlet, Cymbeline line is Shakespeare. Okay. These are the name of novels actually. Okay. So Shakespeare has used the term statist in the sense of an individual more responsible for running a state or government, for the development of statistics as a separate subject. So in these novels he has used these terms. Captain John Grant, William Petty and Henry are worthy of the special mention because these scientists, the William Petty, Henry, Captain John Grant, they have contributed a lot in this field. So the name of these are important. So these are the some concise definitions that we can discuss. Some of the important popular definition of statistics as numerical data are presented here. Like statistics refer to the classified fact which can be stated in number or in tables of numbers or in any tabular classified arrangement. So this is the definition given by the Webster. What is the definition? Statistics refer to the classified fact. Classified fact, what do you mean by classified facts? Like I have given you the example of rainfall or food spoilage. So in the food spoilage, you can classify the fact according to the aerobic condition, anaerobic, or you can classify the fact according to the types of food. What types of food? Protein food, carbohydrate food, fatty food. Because food spoilage depend on that also, texture of the food. हाँ, because जिसमें food, जिसमें fat ज़्यादा होगी, obviously that will be spoiled late. जिसमें fat और oil ज़्यादा होता है, इस तरह के food का spoilage बहुत late होता है, ठीक है? घर में अचार बनाया जाता है, उसमें डाला जाता है ना oil वगैरह, और microbes भी वहाँ use होते हैं. Protein food, it is spoiled very easily. Protein food, carbohydrate भी, लेकिन सबसे पहले spoilage किसका होता है? The food that contain the protein. तो इस तरह से, in that way you can classify the data. Protein, carbohydrate वाला food और fat. इस basis पे, जिसका भी amount ज़्यादा है, मुझे लगता है कि, तो ये फैक्ट भी है कि प्रोटीन का जो खाना है, प्रोटीन डिग्रेड होती है बहुत जल्दी. जिस भी खाने में प्रोटीन होगा, नॉन वेज है तो दैट विल बी स्पॉइल्ड वेरी इजीली. सो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू मेंटेन द नॉन वेजिटेरियन फूड. इसलिए बोला जाता है ना, इन द समर्स यू शुड नॉट ईट द नॉन वेजिटेरियन फूड बिकॉज दैट इज स्पॉइल्ड वेरी इजीली. सो यू कैन क्लासीफाई द फैक्ट और डेटा अकॉर्डिंग टू द एक्सपेरिमेंट. What problem we are analyzing? So statistics refer to the classified fact which can be stated in numbers or in tables of numbers or in any tabular classified. So
मीन्स वी शुड हैव द डेटा एंड वी कैन अरेंज द डेटा इन द टेबल. टेबुलर फॉर्मेट में हमें हमारे पास अरेंजमेंट होना चाहिए. इसको वेबस्टर ने बताया था. दिस वॉज द सिंपल डेफिनेशन. उन्होंने कोई एनालिसिस इंक्लूड नहीं किया. नाउ कम टू द सेकेंड डेफिनेशन. स्टेटिस्टिक्स आर कलेक्शन ऑफ नोट वर्थी फैक्ट्स कंसर्निंग स्टेट बोथ हिस्टोरिकल एंड डिस्क्रिप्टिव. नोट वर्थी फैक्ट्स अगेन द फैक्ट्स आर वॉट आर फैक्ट रियल फैक्ट एक्चुअल फैक्ट विच हैज बीन ऑब्जर्व ऑब्जर्व फैक्ट. फैक्ट्स हमने कहा है तो इसका मतलब होता है हमने अपनी आँखों से देखा या हमने सेंस किया, हमने अपने कानों से सुना, कोई ऑडियो कोई बात सुनी, ठीक है, हमने टच करके पता लगाया, ये होता है फैक्ट और उसी को हम कहते हैं डेटा. ओके, फैक्ट्स आर नोन एज डेटा. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ऑथेंटिसिटी ऑफ फैक्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, और वो एक स्टेट को बताती है. स्टेट वर्ड से स्टैटिस्टिक्स बताया तो फैक्ट क्या, डेटा क्या बताता है, डेटा ही स्टेटस को बताएगा. लेकिन कैसे, या तो हमने सेंस किया हो और इट शुड बी ऑब्जर्व बाय द इंस्ट्रूमेंट्स माइक्रोस्कोप और एनी अदर इंस्ट्रूमेंट दैट यू यूज़ इन द लेबोरेटरी. सो डेटा शुड बी टेकन वेरी केयरफुली. डेटा और फैक्ट्स का मतलब ये नहीं है कि यू आर टेकिंग इट फ्रॉम न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ निकल आई, हमने उस बुक में ये पढ़ लिया. सपोज़ मैंने कह दिया मैं आज आपको जो पढ़ा रही हूँ तो यू शुड चेक इट व्हाट इज़ द सोर्स ऑफ दिस. मैंने आपको पढ़ाया है, मैंने कहाँ से पढ़ाया, यू शुड हैव द सोर्स ऑफ दैट. व्हाट इज़ द ऑथेंटिसिटी दैट आई एम सेइंग दिस. अगर आपको कहा जाए आप इसके फैक्ट्स बनाइए तो आप कैसे बनाएंगे, आपको चेक करना होगा कि फ्रॉम वेयर आई एम टीचिंग, विच डॉक्यूमेंट विच बुक आई हैव रेड अबाउट दिस. ठीक है, मैंने एक बुक को पढ़ा वहाँ से मैंने लिया है लेकिन उसमें भी रेफरेंस नहीं लिखा है, लेकिन बुक का नाम मेरे पास है दैट आई हैव इंक्लूडेड इन द रेफरेंस. ठीक है, तो किसी राइटर ने ये दिया है, ये सब जो मैंने हिस्ट्री में इंक्लूड किया है और सारी चीज़ें, किसी साइंटिस्ट ने डेफिनेशन दी है उसको भी हम फैक्ट कहते हैं. लेकिन हम क्या कहेंगे उसको, हम क्या कहेंगे, ये जो डेफिनेशन है इसको हम अपने नाम से नहीं बताएंगे. हम क्या बताएंगे यहाँ पे, वेबस्टर डिफाइन द स्टेटिस्टिक्स लाइक दिस. वेबस्टर ने ये कहा, गोटिफाइन एंड एचनवेल उन्होंने ये कहा, तो दिस इज द फैक्ट. इन दैट वे शुड बी रिटन, इट शुड नॉट बी मिसअंडरस्टूड. इसको हम दूसरे तरीके से नहीं लिखेंगे. डेफिनेशन शुड बी रिटन एज इट इज, एज इट हैज बीन गिवन रिटन बाय द साइंटिस्ट. वी शुड नॉट मैनिपुलेट, वी शुड नॉट मिक्स द वर्ड, इधर और उधर हमें नहीं करना है उसको. तो उसे हम क्या कहते हैं, फैक्ट. फैक्ट शुड बी टेकन एक्चुअल, जैसे साइंटिस्ट ने कहा ये डेफिनेशन, डेफिनेशन भी फैक्ट में आता है दैट वी आर रीडिंग. वी कैन नॉट चेंज दिस डेफिनेशन. क्यों, चेंज कर सकते हैं लेकिन हम अपने नाम से देंगे. अगर हमने कोई एक्सपेरिमेंट किया वी कैन गिव अवर ओन डेफिनेशन. अगर हमने कुछ लेबोरेटरी में प्रूव किया और हमें लगता है कि ये ठीक है, नोटवर्थी है, तो हम अपना लिख सकते हैं अलग से अपने नाम से. बट वी शुड नॉट मैनिपुलेट द अदर्स डेटा, इट शुड बी रिप्रेजेंटेड एज इट इज. सो डेफिनेशंस आर ऑल्सो फैक्ट, जिसको हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, नोटवर्थी फैक्ट. फैक्ट इज डेटा और डेटा पे हम लोग एक और डिस्कशन कर सकते हैं बाद में. सो दिस डेफिनेशन बाय गिवन बाय द गोटिफाइड एंड एचनवेल, इन्होंने क्या बताया था, बहुत हिस्टोरिकल और डिस्क्रिप्टिव दोनों तरह के अकाउंट होते हैं. हिस्टोरिकल मीन्स हिस्ट्री हम क्यों पढ़ते हैं, हमें पता चलता है किसने क्या गलती की, किसने क्या अच्छा किया था तो उन्हें ये मिला. इन द महाभारत वी यूज टू रीड द महाभारत. वाई मीन्स इन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या किया, दिस इज द हिस्टोरिकल. सो दैट इज फॉर द एनालिसिस. सो इन द लाइक वे कंपनीज यूज टू एनालाइज देयर रिकॉर्ड. कंपनीज लाइक फूड कंपनीज, फॉर फूड प्रोड्यूसिंग कंपनी, दे यूज टू एनालाइज देयर 10 ईयर्स रिकॉर्ड. क्यों एनालाइज करते हैं, हमने इस साल में ये सेल की, हमने इस साल में ये सेल किया, दे कैन हैव देयर सेल्स रिकॉर्ड, 10 ईयर रिकॉर्ड फॉर द एनालिसिस. किसी को दिखाना नहीं है, वो एनालिसिस करते हैं अपना कि हमने ये प्रोड्यूस किया, दीज आर द आइटम दैट हैव बीन प्रोड्यूस ड्यूरिंग द लास्ट ईयर, और इसकी कितनी सेल हुई, इसकी कितनी सेल हुई, इसकी कितनी सेल हुई. ठीक है, इस तरह से डिस्क्रिप्टिव होता है. डिस्क्रिप्टिव क्या है, डिस्क्रिप्ट का देखिए, हिस्टोरिकल मीन्स ऑन द बेसिस ऑफ फैक्ट वी आर गिविंग अवर इंटरप्रिटेशन. महाभारत के सबके अलग अलग इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं, बट इट शुड बी रिप्रेजेंटेड एज इट इज रिटन बाय द ऑथर. ठीक है,
लेकिन इंटरप्रिटेशन सबके अलग अलग हो जाते हैं। अलग अलग लैंग्वेज में रामायण लिखिए, अलग अलग लैंग्वेज में महाभारत लिखिए, ठीक है, लेकिन ऑथर किसने लिखी, किसने क्या लिखा, इट शुड बी रिटन एज इट इज़। हिस्टोरिकल हो गया, इंटरप्रिटेशन में भी डिफरेंट फॉर द सेम थिंग, इंटरप्रिटेशन में भी डिफरेंट फॉर द सेम एक्सपेरिमेंट, इफ द सेम एक्सपेरिमेंट इज डन बाय द डिफरेंट साइंटिस्ट द इंटरप्रिटेशन में वैरी। डिस्क्रिप्टिव क्या होता है, डिस्क्रिप्टिव में हमें ऐसे ही एज इट इज हमें बताना है, ठीक है, तो एनालिसिस इज डिफरेंट और डिस्क्रिप्शन इज डिफरेंट, बट फैक्ट्स शुड बी रिप्रेजेंट एज इट इज फैक्ट, उसको हमें चेंज नहीं करना, अपना इंटरप्रिटेशन नहीं देना, वो सब एनालिटिकल स्टेटिस्टिक्स के पार्ट हो जाते हैं, हम उसमें एनालिसिस करते हैं, अपना इंटरप्रिटेशन देते हैं, दैट इज़ अनदर थिंग। ओके, स्टेटिस्टिक्स इज एन एग्रीगेट नॉलेज ब्रॉट टुगेदर फॉर प्रैक्टिकल एंड नेमली द नॉलेज ऑफ कॉन्क्रीट स्टेट्स, सो दिस इज डेफिनेशन गिवन बाय द वेपन्स। एग्रीगेट नॉलेज कह सकते हैं, ब्रॉट टुगेदर फॉर प्रैक्टिकल एंड नेमली वी स्टडी द थाउजेंड ऑफ नंबर्स, क्यों हम स्टडी कर रहे हैं, सो दैट वी कैन शो द एग्रीगेट नॉलेज, ओके, एक साथ हम बता सकें, ठीक है, लास्ट ईयर रेनफॉल बहुत ज़्यादा हुआ था, इतना हुआ था, कितना हुआ था, डेटा हमारे पास होना चाहिए ना, कितना एनुअल पर, ओके, कितना हुआ था, उसकी डेटा कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए ना, जैसे ट्रॉपिकल सिस्टम में होता है मोर देन 200, अलग अलग होता है ऐसा, तो रेनफॉल कितना हुआ था उस तरह से, अलग डेजर्ट का अलग होता है, ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी क्लासीफाई डेजर्ट, वी क्लासीफाई द ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, टुंड्रा, these are the different name of the ecosystem, so they have been characterized according to their climate, उनकी क्लाइमेट ऐसी होती है, तो उसके बेसिस पे हम उन्हें कैरेक्टराइज करते हैं, किस बेसिस पे, सबसे पहला उसमें पैरामीटर रेनफॉल का ही होता है, रेनफॉल इज द मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इकोसिस्टम्स, डेजर्ट में बहुत कम रेनफॉल होता है, ठीक है, कितना होगा, 50 से भी कम होगा, 50 सेंटीमीटर पर एनम, मतलब इससे भी कम होगा, बहुत कम वेपन। सो एग्रीगेट नॉलेज ब्रॉट टुगेदर फॉर प्रैक्टिकल एंड नेमली द नॉलेज ऑफ कंक्रीट स्टेट। स्टेटिस्टिक्स इज न्यूमेरिकल स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट्स इन एनी डेवलपमेंट ऑफ इंक्वायरी प्लेस्ड इन रिलेशन टू ईच अदर। सो अगेन देयर इज अ न्यूमेरिकल स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट्स, तो फैक्ट इज देयर, देयर शुड बी अ फैक्ट, देयर शुड बी द फैक्ट शुड बी गिवन इन टेबल और ओके, after that you can analyze. So in these these are the old definition, they have focused on the fact how data should be represented, okay, these are the old definition. According to this definition, the numerical data should possess the following major characteristics in order to be okay. Kaise, statistics should be numerically expressed, yes, statistics are aggregate to facts, these are the features of statistics. Statistics affected to marked extent multiplicity of the causes. If there is any question, you can ask at the middle. Okay. Statistics should be numerically expressed. Okay, we should have the number. Or we will study the qualitative data or quantitative data. Like color is the qualitative data. So how we will represent it numerically? Green color, yellow color, black color. How we will represent this data numerically? So we will learn. कैसे हम कर सकते हैं? Statistics are aggregate to numbers में होगा data, weight, okay, height. So that data will be represented as a number. न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन होना चाहिए, वो बहुत आसान हो जाएगा, दैट विल बी इजी टू कैरेक्टराइज। कलर्स है तो उसको भी हम नंबर दे सकते हैं। इन द कंप्यूटर हाउ यू सी द कलर, ये नंबर्स में रिप्रेजेंट होता है अंदर डेटा में, 0, 1, इस तरह नंबर्स होते हैं, कुछ नंबर, द कॉम्बिनेशन ऑफ नंबर शो द कलर्स,
Statistics are aggregate to facts. Statistics affected to marked extent multiplicity of the causes. Okay. So data can be affected by the different causes. The rainfall है, ये कम क्यों हुआ, ज़्यादा क्यों हुआ, तो it depends on the different variables. ठीक है, जैसे जहाँ पेड़ नहीं होते वहाँ भी बारिश बहुत कम होती है. In the desert we do not have the plants, और वहाँ rainfall भी बहुत कम होता है. There may be multiple causes. Statistics must be collected in systematic manner for predetermined purpose. Okay. So, whatever we means हमें क्या करना है, what we have to do, what problem we have, we should have the problem to analyze. Then only we can study the what is statistics. We should have one problem, at least one problem. According to that, we will collect the data, then we will analyze that data. Statistics are enumerated or estimated according to reasonable standard of accuracy. Okay, accuracy होती है, और statistics का काफ़ी use भी होता है, आपने देखा economic policy सब में काफ़ी use है. So it should be estimated. There should not be the false representation of data. The facts are important. They should be taken वेरी केयरफुली. ऐसे नहीं कि जैसे न्यूज़ वाले हैं वहाँ चले गए यहाँ चले गए और बस डेटा को रिप्रेजेंट कर दिया, उस डेटा को हम फैक्ट नहीं मानते हैं. ठीक है, जनरली यू एवरीथिंग यू यूज टू सी ऑन द न्यूज़ चैनल्स, सो दैट इज़ नॉट द डेटा एक्चुअली, दैट इज़ नॉट द एक्चुअल फैक्ट. सो देर शुड बी द स्टैंडर्ड ऑफ एक्यूरेसी. ये नहीं हम किसी को भी स्टैटिस्टिक्स नहीं कह सकते, वो एग्जिट पोल निकालते रहते हैं, वो कभी आगे पीछे पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं. सो दैट इज़ अनदर थिंग दे आर डूइंग. ठीक है, उन सब की अलग अलग वो पॉपुलैरिटी दिखाते हैं अपने चैनल की, तो दे यूज टू मैनिपुलेट दैट. स्टैटिस्टिक्स शुड बी प्लेस्ड इन रिलेशन टू ईच अदर. ओके, for the better understanding we can do that. If the experiment are associated with each other, sequential experiments, so it should be placed in relation to each other to make the correlation among the data. Another thing is statistics in regular sense as branch of study. Need of biostatistics in biological science. So this is something related to the biological science, because your field is also related to the biological science. Biostatistics is has always benefited the other discipline through its publication. Each successive interaction revitalizes and enhances the specialization in which it is applied. So there is the use of statistics in all the field like nutrition science, microbiology, biotechnology. So according to that it can be revitalizes. And it is characterized, biostatistical science is clearly the premier science of possibly future and is fast growing. Obviously it is fast growing. So in the future we'll fed up with the chemical components. So we will use the, in future we will prefer to use only the biological products that do not have the side effects. Okay, bioproducts. Biological science. So in the future, the day will come when we will get fed up with the pollution or other things. Okay. And we will work toward the environmental remediation. So there will be the there is a huge future of the biostatistics. Definition: biostatistics is the scientific process to understand any phenomenon in the biological science. Scientific method is based on conducting experiment with an objective. We should have the objective, like I have given you the example of food spoilage. Like we want to check the food spoilage in the summer, generally the food is spoiled. So what is the reason behind that? Agar aapne dal banayi hai pulse, aapne rakh di isko band karke, so there will be the production of the toxin like botulinum toxin. Aur usse kya hota hai, wo kharab ho jata hai khana, wo dal kharab ho jati hai, you cannot eat that. So there is a production of toxin by the microorganism. So we should have the objective of conducting experiment. Food spoilage आप घर पर भी करके देख सकते हैं, कौन सा खाना जल्दी ख़राब होता है, that you easily you can do at your home. So this is why I have given this example. So
सो दैट इज ऑल्सो साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट. यू कैन मेजर टाइम, आपके पास वॉच होती है, टाइम यू कैन मेजर. एंड योर नोज इज विल बी यूज टू स्मेल. स्मेल आप उसकी स्मेल से पहचान सकते हैं कि ख़राब हो गया है. ये एक्सपेरिमेंट आप घर पे करते हैं. यू स्मेल द स्पॉइल्ड फोन विल स्मेल हाई. पता चल जाता है कि ये ख़राब है, कितना ख़राब हो गया है, इस तरह से. तो वो भी एक सेंस होती है. दैट इज़ ऑल्सो एक्चुअल फैक्ट. हम उसको सुन के बताते हैं कि ख़राब हुआ है या नहीं, ये भी एक फैक्ट होता है. दिस इज ऑल्सो साइंटिफिक. वी शुड हैव द ऑब्जेक्टिव कि हम ये जानना चाहते हैं कि ये खाना ख़राब है या नहीं है, और हमें इसे खाना चाहिए या नहीं. दिस इज, तो ये हमारी एक डेली लाइफ प्रॉब्लम होती है. इन द समर वी हैव दिस प्रॉब्लम. स्टेटिस्टिक्स इज द साइंटिफिक मैथड ऑफ प्लानिंग, कलेक्शन, एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन, प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा. दिस इज द राइट डेफिनेशन. करेक्ट, वी हैव एडिड दिस वर्ड एनालिसिस. इन द ओल्डर डेफिनेशन यू हैव सीन द एनालिसिस वर्ड इज नॉट देयर. Like here you can see, these were the old definition. They have not focused on the analysis actually. This was the initial phase of the development of statistics. Means the how we should maintain the record. In those times there was no computer. Now we have the computer, we are focusing on the analysis. But in the old period, it was very difficult to maintain the data, to arrange the data, to classify the data. So all the definitions are focused on that. And how the fact should be given, fact जो है truth होने चाहिए, authenticity of the fact, they have focused on that. But nowadays we have the more analytical tool, लेकिन हम क्या करते हैं, authenticity check नहीं करते हैं. We have lot of information on the internet. We have the analytic tool. Analysis करना आसान है आजकल, कुछ भी analyze करना, that's very easy. But in the old period it was very difficult. तो वो authenticity पर बहुत ध्यान देते थे data के. So here you can see, statistics is a scientific method of planning. Planning से होना चाहिए. हम plan करते हैं, हमें कुछ भी काम करना है, हम plan करते हैं, collect करते हैं फिर data, फिर analysis करते हैं, then interpretation देते हैं. Like हमने food spoilage check करना है, तो हम क्या करेंगे, we will make a different type of food, 3-4 types food. Then we will keep those food for the 1 hour, 2 hour, 3 hour, huh? ऑफ एटलीस्ट 4-6 आवर के लिए आपको रखना पड़ेगा, तब आप जान पाएंगे कि ये खाना ख़राब होता है नहीं. आप दो तरह से रख सकते हैं उसको, कैसे, बंद करके. सेम फूड यू कैन कीप द फूड इन द क्लोज्ड वेसल में रखेंगे आप, और सेम उसी तरह के फूड को आप ओपन वेसल में रखेंगे. चार तरह का आपने खाना बनाया, आपने क्या किया, ओपन वेसल में रखा, क्लोज्ड. अब आप देखेंगे आफ्टर 5 आवर्स यू विल और आफ्टर 2 आवर भी आप उसको देख सकते हैं. गर्मी में, इतनी ज़्यादा गर्मी है, अगर वहाँ पे एसी नहीं चल रहा है तो एसी नहीं होना चाहिए, नॉर्मल टेम्परेचर पे आपको देखना है, वो नॉर्मल जो कि एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर है. ठीक है, किचन में आप रख दीजिए उसको और देख लीजिए 5 आवर्स बाद क्या होता है, उसमें स्मेल है, किस में स्मेल है और किस खाने में स्मेल नहीं है. दूसरा एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं, आप एसी में रख देंगे फूड को, तब आप करके देख लीजिए कि कितने घंटे में फूड स्पॉइलेज होता है. फिर आप कर सकते हैं उसको, आप फ्रिज में रख देंगे, फिर आप देखेंगे कि वो कितने दिनों में ख़राब होता है. उसमें भी ख़राब होगा, एक दिन होगा, वन डे इट विल बी स्पॉइल्ड. लेकिन आपको ये पता लगाना होगा कि उसकी लिमिट क्या है, कि 1 वीक के लिए आप रख सकते हैं, कितने दिन में फूड स्पॉइलेज होता है. तो दिस इज़ द सिंपल एक्सपेरिमेंट दैट यू कैन डू एट योर होम. You should have an objective. So that is the, और आपको उसका data collect करना होगा. Scientific method of planning, collection, analysis, interpretation. आपने क्या क्या लिया, you have taken the 4 type of food. Plan करेंगे पहले से कौन कौन सा खाना आपको लेना है. आप लेंगे कार्बोहाइड्रेट फूड, एक आप प्रोटीन वाला फूड लेंगे जिसमें प्रोटीन ज़्यादा होती है, एक आप फैट वाला फूड लेंगे जिसमें फैट ज़्यादा होती है, एक आप स्वीट फूड लेंगे जो स्वीट मिठाई होती है वो वाला. ये दिस विल बी 4 type ऑफ फूड. और आप ड्रिंक भी ले सकते हैं कोई, वो सबको रख के देख सकते हैं और सबका डेटा आप ऑब्जर्व करेंगे. कैसे, आफ्टर 1 day यू विल ऑब्जर्व, आफ्टर 2 day यू विल ऑब्जर्व, आफ्टर 3 day. फ्रिज में रख रहे हैं तो आपको डे का रखना पड़ेगा, और अगर आप फ्रिज के बाहर आप रखते हैं देन यू कैन डू दिस एक्सपेरिमेंट विद इन द 1 day.
आजकल इतनी गर्मी है ना, बहुत जल्दी आपका एक दिन में एक्सपेरिमेंट हो जाएगा. आफ्टर फ्यू आवर्स यू कैन चेक. ठीक है, उसी में आपका 4-5 आवर्स में खाना खराब हो जाएगा. जो क्लोज वेसल इट विल गेट स्पॉयल्ड, ओपन वेसल में वो रह सकता है. ठीक है, अब इस सबको अगर हम उसको हीट कर देते हैं बार बार, जैसे कि हमें मिल्क है, वी हैव टू हीट अगेन एंड अगेन. हम उसको गर्म करते हैं बार बार, क्यों? वी हैव टू किल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. अगर हम उसको गर्म कर देते हैं तो उससे भी क्या होगा, उससे भी क्या होगा, जो माइक्रोब्स हैं दैट विल बी किल्ड, और उससे भी स्पॉयलेज कम होगा. अगर हम उसको गर्म कर देते हैं सब्जी को और हमारे पास फ्रिज नहीं है, तो दैट विल नॉट बी स्पॉयल्ड ईजीली. सो दैट वी नीड टू कीप द रिकॉर्ड. हम एक टेबल बनाएंगे और उसमें लिख लेंगे. उसमें क्या लेंगे, हम रॉ में क्या लिखेंगे, टाइप ऑफ फूड. कॉलम में हम क्या लेंगे, हमने किस में लिया, क्लोज्ड वेसल ओपन वेसल, क्लोज्ड वेसल ओपन वेसल. कॉलम में लेंगे हम, दिस देयर विल बी टू कॉलम, और रोज हमारी कितनी होंगी, मल्टीपल रोज होंगी. ओके, कंडीशन आप क्या दे सकते हो कि कंडीशन आप ऊपर भी दे सकते हो. कंडीशन आप जैसे क्लोज वेसल है और ओपन वेसल है आपने लिख दिया है, उसमें आप ये भी ले सकते हो कि कितने टाइम बाद आप चेक कर रहे हैं, आफ्टर 1 आवर, आफ्टर 2 आवर, आफ्टर 3 आवर. तो ये भी आप कॉलम में लिख सकते हैं. यू कैन डिवाइड, यू कैन डिवाइड इन डिफरेंट कॉलम. आप एरोबिक के लिए अलग टेबल बना सकते हैं, एनोरोबिक के लिए अलग. प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन आपने एक टेबल बनाई, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन आपने दूसरी टेबल बनाई. ठीक है, तो ये हो गया ये क्लासिफिकेशन. दिस इज हाउ वी क्लासीफाई द डेटा. हमने क्लासीफाई कर दिया, एरोबिक की टेबल अलग बनाई, एनोरोबिक की अलग बना दी हमने. दिस इज क्लासिफिकेशन. क्यों हमने बना दी एरोबिक में, अब हमने क्या ले लिया कॉलम, 1 आवर, 2 आवर. इसको हम लोग आगे देखेंगे करके, आई विल एक्सप्लेन दिस. 1 आवर, 2 आवर, 3 आवर, और हम वहाँ पे लिख देंगे कि ये स्मेल कर रहा है नहीं कर रहा है, येस और नो. हमारा डेटा किस में आएगा, बुलियन आंसर, येस और नो, येस नो. क्योंकि हमारे पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं होगा ना उसकी जो गैस है उसको चेक करने के लिए. अगर हमें उसको उसमें लिखना है अमाउंट ऑफ स्मेल, तो हमें क्या करना होगा, उसे इंस्ट्रूमेंट लाना पड़ेगा उसको मेज़र करने के लिए. लेकिन अभी हम क्या दे सकते हैं, एटलीस्ट येस और नो तो दे ही सकते हैं. अवर नॉइज इज एनफ टू स्मेल द फूड है. एनालिसिस इंटरप्रिटेशन, प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, और इससे हम एनालिसिस करेंगे कि किस खाने में कितनी स्मेल थी, वो स्पॉइल हुआ है या नहीं हुआ, येस और नो. इंटरप्रिटेशन निकालेंगे फिर हम कि कौन सा खाना जल्दी ख़राब हो जाता है, कौन सा देर में होता है, ये इंटरप्रिटेशन हो जाएगा. कंक्लूजन कि सबसे ज़्यादा जल्दी कौन सा ख़राब होता है, सबसे कम. प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, टेबल बनाना किस तरह से, हाउ वी प्रेजेंट द डेटा, सो दैट ऑल विल कम इन दिस डेफिनेशन, एवरीथिंग विल कम इन दिस डेफिनेशन. सो दिस इज द अप्रोप्रिएट डेफिनेशन. टर्म बायोस्टैटिस्टिक्स कैन बी अंडरस्टूड टू इंडिकेट द फॉलोइंग स्टैटिस्टिक्स अराइज आउट ऑफ द बायोलॉजिकल साइंसेज. ओके, मैथड यूज इन डीलिंग विद द स्टैटिस्टिक इन द फील्ड ऑफ बायोलॉजी, मेडिसिन, पब्लिक हेल्थ. सो दिस आई हैव रिटन फॉर द एप्लीकेशन ऑफ स्टैटिस्टिक्स इन द फील्ड ऑफ बायोलॉजी, बिकॉज बायोलॉजिकल डेटा यूज टू वेरी इन द लिविंग में, बिकॉज लिविंग ऑर्गेनिज्म शो द वेरिएशन. जो कि जिंदा चीज़ें हैं वही जल्दी से उन पर इम्पैक्ट पड़ता है. ठीक है, और जो कि नॉन लिविंग है उन पर बहुत जल्दी इम्पैक्ट नहीं पड़ता है. जैसे कि जो नॉन लिविंग है उन्हें ठंडी गर्मी नहीं लगती है, बट ऑल लिविंग बींग्स वी फील हॉट समर, वी फील एक्सट्रीम वेदर लाइक लो टेम्परेचर, विंटर्स, वी फील एवरीथिंग. द वेरिएशन द फिनोमिना आर ऑफ टू काइंड, दो तरह का हो सकता है. वन रिलेटेड टू द डिफरेंसेज एग्जिस्ट विद इन द लिविंग मैटर एंड अदर ड्यू टू एरर्स ऑफ एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस विच कैन बी कंट्रोल. कंट्रोल में क्या है, जैसे कि हमने फूड स्पॉइल देख रहे हैं, तो हमारे कंट्रोल में क्या है, कंट्रोल वेरिएबल होता है. जैसे ऑक्सीजन, इफ वी आर यूजिंग द क्लोज्ड वेसल दैट मीन्स हम कंट्रोल कर रहे हैं कि वी आर नॉट गिविंग द सफिशेंट ऑक्सीजन, नहीं दे रहे हैं वहाँ पे. इफ़ यू आर यूजिंग ओपन वेसल मीन्स हमने उसको ओपन कर दिया, उसको मिल रही, तो कंट्रोल वेरिएबल हमारा क्या हो गया, ऑक्सीजन होगी वहाँ पे. ठीक है, लेकिन पूरा एग्जैक्ट नहीं, क्लोज वेसल में भी थोड़ा बहुत जा सकता है, लेकिन बहुत टाइट वेसल आप यूज़ करेंगे तो नहीं जाएगी ऑक्सीजन. द एक्सपेरिमेंटल वेरिएशंस कैन बी मिनिमाइज यूजिंग प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट्स, केयरफुल ऑब्जर्वेशन बाय स्टैटिस्टिकल. और अच्छी तरह से हमें करना है तो वी नीड टू गो इन द लेबोरेटरी, लेकिन घर पे अगर करना है तो
इस तरह से हम करेंगे। क्लोज्ड वेसल भी आजकल टिफ़िन आते हैं उस तरह के, उसमें हम कर सकते हैं जिसमें कि एयर पास नहीं होती है, इस तरह की वेसल्स आती हैं तो उसमें हम कर सकते हैं ये वाला एक्सपेरिमेंट। ऑब्जर्वेशंस इन बायोलॉजिकल साइंसेज, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिनोमिना आर ऑब्जर्व, जैसे कि मैंने बताया आपको, दिस फिनोमिना आर अफेक्टेड बाय सैम्पलिंग एंड बायोलॉजिकल वेरिएशंस। सच डेटा इंक्लूड कंडीशन ऑफ एनवायरनमेंट ऑन द स्पीशीज ऑफ द स्टडी एंड इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द एनिमल अंडर स्टडी। सो यू कैन सी देयर आर द डिफरेंट स्पीशीज ऑन द अर्थ लाइक प्लांट्स एनिमल्स, वी हैव टू मच वैरायटी, डिफरेंट वैरायटीज ऑफ द प्लांट्स एंड एनिमल्स, और अब तो कम होती जा रही हैं बट स्टिल वी हैव अ लॉट ऑफ वैरायटी ऑफ द एनिमल्स एंड प्लांट्स, लेकिन कम होती जा रही है ड्यू टू द पोल्यूशन और ड्यू टू द ह्यूमन इंटरवेंशन, हमारे पास ये सब चीज़ें कम होती जा रही हैं। सो कंडीशंस आर इम्पॉर्टेंट, कंडीशन ऑफ द एनवायरनमेंट इट अफेक्ट द स्पीशीज, स्पीशीज मीन बायोलॉजिकल स्पीशीज, हम पर भी फ़र्क पड़ता है, विंटर्स समर सबका फ़र्क पड़ता है। इन द समर्स वी डू नॉट वॉन्ट टू वर्क मोर बिकॉज आवर प्रोटीन वर्किंग द एंजाइम्स द फंक्शन ऑफ द एंजाइम्स गेट अफेक्टेड। क्यों हमें ज़्यादा बहुत टेम्परेचर होता है हमें पढ़ने का मन नहीं करता है, क्यों? क्योंकि जो ब्रेन में लिपिड होती है वो मेल्ट होती है उस टाइम पे, फर्क पड़ता है, इट अफेक्ट। और जहाँ पे ठंडा होगा, कूल होगा, कूल प्लेस है ना, यू विल ट्राई टू स्टडी देयर, यू विल ट्राई टू फोकस ऑन योर वर्क, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ेगी यू वॉन्ट फोकस ऑन योर वर्क। सो इट अफेक्ट अवर एंजाइमेटिक सिस्टम, अवर बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़, अवर एनवायरमेंट अफेक्ट ऑन द बायोलॉजिकल स्पीशीज, वी आर द बायोलॉजिकल स्पीशीज। प्रिसीजन ऑफ डेटा विच आर कलेक्टेड इज वेरी एसेंशियल फॉर मेकिंग वैलिड इन्फ्लुएंसेज इन मैनी इन्वेस्टिगेशन। प्रिसीजन ऑफ डेटा, वॉट इज प्रिसीजन? लाइक मैंने कहा, आप क्या कहेंगे, मैंने पूछा दैट फूड स्पॉयलेज हाउ मच टाइम हैज़ बीन टेकन फॉर द फूड स्पॉयलेज, कितना 1 to 2 hours कितना लगा? आप कहेंगे 2 hours, कोई कहेगा 2.5 घंटा लगा, नहीं, प्रिसाइज वैल्यू होनी चाहिए। प्रिसाइज वैल्यू, व्हाट इज द प्रिसाइज वैल्यू? 1.12 seconds, 1 minute 12 seconds लगे, दिस इज द प्रिसीजन ऑफ डेटा। ओके, सो वी हैव टू रिप्रेजेंट द डेटा, प्रिसाइज वैल्यू ऑफ द डेटा, ऐसे नहीं रिप्रेजेंट करना हमें कि हम राउंड ऑफ वैल्यू, राउंड ऑफ करके नहीं लिखना है वैल्यूज को, हमें प्रिसाइज डेटा देना है पहले, फर्स्ट वी हैव टू मेंटेन द प्रिसाइज रिकॉर्ड, उसके बाद हम बाद में कुछ चेंज करेंगे, पहले नहीं, हमें प्रिसाइज फैक्ट को हमें एज इट इज़ देना है, जो भी फैक्ट आया उसको हमें एज इट इज़ देना है। टाइमिंग वी हैव टू गिव एक्चुअल कि 2 minutes 36 seconds, 3 minutes हाफ एन आवर लगा, जितना भी लगा है आपको प्रिसाइज वैल्यू देनी है। प्रिसीजन ऑफ डेटा विच अ कलेक्ट इज वेरी एसेंशियल फॉर मेकिंग वैलिड इन्फ्रेंसेज इन मैनी इन्वेस्टिगेशन, क्योंकि कुछ कुछ में तो सेकेंड्स का ही डिफरेंस आएगा ना, ठीक है, तो दिस वेरी इंपॉर्टेंट। पॉइंट्स में तो पॉइंट्स में आपको लिखना है, बट ये आप तभी कर सकते जब आपके पास इंस्ट्रूमेंट हो ना, ठीक से वॉच होगी तो आपके पास वॉच ठीक से होगी, और स्मेल इस वो जो फूड स्पॉयलेज को चेक करने के लिए फिर कोई इंस्ट्रूमेंट या कुछ ऐसा चाहिए होगा, देखना पड़ेगा। सब्जेक्टिव इन्फ्लुएंस ऑफ द ऑब्जर्वर, ये भी होता है, दैट्स द साइंटिस्ट आर रिलेटेड टू डिफरेंट फील्ड, द ऑब्जर्व मे बी ऑब्जर्वर मे बी फ्रॉम द डिफरेंट फील्ड, इन्वेस्टिगेटर मेक्स द ऑब्जर्वेशन अकॉर्डिंग टू हिज जजमेंट ऑफ द सिचुएशन, ईच इन्फ्लुएंसेस द डेटा अकॉर्डिंग टू हिज स्किल नॉलेज एक्सपीरियंस एंड टेम्परामेंट। ओके, बिकॉज एवरीबडी हैज़ देयर स्किल्स, एवरीबडी हैज़ देयर ऑब्जेक्टिव, सो दे इंटरप्रेट द डेटा अकॉर्डिंग टू दैट, द बायस क्रिएटेड बाय दीज नोन एरर्स विल ऑल्टर द वैलिडिटी ऑफ कलेक्टेड इन्फॉर्मेशन टू अ लार्ज। अभी मैं आप लोगों को सबको देती हूँ एक्सपेरिमेंट करने को, तो ईच वन ऑफ यू विल कैरी आउट दैट एक्सपेरिमेंट इन द सेम वे, बट योर ऑब्जर्वेशन मे वेरी, देर मे बी डिफरेंट काइंड ऑफ फूड, हो सकता है कि आप अलग अलग तरह का फूड बनाओ, उसका फूड वेरी करेगा, उसका स्पॉयलेज वो हुआ तो वेरी कर सकता है आपका डेटा, देन यू नीड टू फाइंड आउट क्यों वेरी कर रहा है आपका रिजल्ट, ठीक है। और अगर सेम आते हैं आपकी क्लास में, सबके रिजल्ट सेम आता है डेटा, तो आपकी हाइपोथेसिस प्रूव हो जाएगी, आप उसके एक्सपेरिमेंट, आप उसके साइंटिस्ट हो जाएंगे, आपकी हाइपोथेसिस प्रूव हो जाएगी कि ये इतने घंटे में ख़राब होता है, ये इतने घंटे में ख़राब होता है, अगर सबके प्रिडिक्शंस रिलीवेंट आ रहे हैं, नियर अबाउट उतने ही आ रहे हैं, तो वेरी कर रहे हैं, तो देन यू हैव टू सी
why these values vary, bias क्यों आ रहा है, तो हमें चेक करना पड़ेगा. चेंज इन द अकरेंस ऑफ फिनोमिना, मोस्ट बायोलॉजिकल फिनोमिना आर सब्जेक्ट टू चेंज, कंटिन्यूस चेंज ओवर टाइम, एनवायरमेंटल कंडीशन, इनहेरेंट बायोलॉजिकल एक्टिविटीज, जनरल है इट इज़ विद द बायोलॉजिकल एक्टिविटीज, बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट. फ्लैक्चुएशन अकर ओवर शॉर्ट पीरियड इन सम एनिमल्स, इन सम अदर सिचुएशन, देयर इज सम स्पेलिंग मिस्टेक इन दिस पीपीटी. The change remain for longer period. Seasonal and temperature in any part of the conditions after occurrence of phenomena. Seasonal change हो सकता है, winter में अलग होगा result और summer में अलग हो. Same experiment आप winter में करेंगे तो अलग result आएगा और summer में करेंगे तो अलग result आएगा. Obviously ये होगा. May month में करेंगे अलग result होगा, June में करेंगे तो अलग result होगा. So it will vary. So it has become inevitable that the situations under which the observations are made are more important for biological interpretation. तो ये जो food spoilage का practical है that you can perform in the month of the March, April, May, इसी में आप comparison कर सकते हैं. So this will give you the everything about, इससे आप समझ जाएंगे जो भी statistic होती है पूरी कर सकते हैं. Quantitative, qualitative observations means numbers, qualitative means there are maybe related to certain organs, system of the body, functions of the certain enzyme. So function will be written in the this is the quality, that will show the quality, presence of oxygen. This is not a number, numbers mein nahi hai na data, amount ha number mein hoga, qualitative data hoga, such as color or size. स्मॉल मीडियम, लेकिन साइज को भी हम रख सकते हैं, फिर भी न्यूमरेट कर सकते हैं साइज को. कलर को करना मुश्किल होगा, उसको हम नंबर दिया जाए. क्वांटिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स आर वेट ऑफ एन ऑर्गन, लेंथ ऑफ फिन सिस्टम, जैसे वेल है या फिशेज होते हैं उनमें फिश, या जो भी वेल में होता है, फिन होते हैं उड़ने वाले जो हैं उनमें होते हैं, ठीक है, फिन होते हैं, फिशेज में भी होते हैं कुछ मुझे जो लगता है, देख सकते हैं आप, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, अलग अलग टाइप के होते हैं. सो दैट इज ऑल अबाउट. डू यू हैव एनी क्वेश्चन? क्वांटिटेटिव मीन्स द डेटा, न्यूमेरिकल डेटा. क्वालिटेटिव मीन्स कलर, और हम जो क्वालिटेटिव डेटा है ना उसको भी बाद में चेंज कर सकते हैं क्वांटिटेटिव में. कैसे कर सकते हैं? जैसे कि एज यू राइट डाउन योर एग्जाम, एग्जाम आप लिखते हैं ना, अल्फ़ाबेट्स में लिखते हैं आप एग्जाम्स, यू यूज़ टू अपियर इन योर एग्जामिनेशन, और आप कॉपी भरते हैं उसमें, और हम लोग क्या करते हैं ना, चेक करते हैं. वी विल गिव यू मार्क्स इन द न्यूमेरिकल फॉर्म. हम उसमें ये नहीं करते गुड है बैड है या फर्स्ट डिवीजन सेकेंड डिवीजन, ये नहीं करते. हम क्या करते हैं, नंबर देते हैं आपको, मार्क्स किस पे देते हैं, जो आपने लिखा. तो उस डेटा को जो आप डेटा कॉपी में लिखते हैं, दैट इज़ डेटा, वो हमारे लिए डेटा है, फैक्ट है. क्या डेटा है? कि इस दिन आपकी नॉलेज इतनी थी. वी टेक योर एग्जाम्स, यू राइट डाउन योर नॉलेज इन द कॉपी, एग्जामिनेशन कॉपी, बट दैट इज़ फैक्ट. वट एवर यू हैव रिटन, दैट इज़ फैक्ट. आपने गलत लिखा है, सही लिखा, वो उस दिन भी फैक्ट है कि आपको इतनी नॉलेज थी और आपने ये लिखा उसमें, ठीक है. अब हम क्या करते हैं, एग्जामिनर यूज टू चेक योर रिकॉर्ड, योर एग्जामिनेशन कॉपी. नाउ दैट टेक्स्ट, आप टेक्स्ट फॉर्म में डेटा लिखा आपने, उसको कन्वर्ट किया जाएगा मार्क्स में. ईच क्वेश्चन हैज़ बीन मार्क्ड विद द सर्टेन नंबर, 10 मार्क्स, 5 मार्क्स, 2 मार्क्स, जो भी है. और इस तरह से वो डेटा आपका कन्वर्ट हो जाता है न्यूमेरिक फॉर्म में, डेटा कन्वर्ट हो जाता है. ऑन द बेसिस ऑफ दैट जो आपका टोटल किया जाता है, उस पर आपकी डिवीज़न अवार्ड होती है. अगेन डिवीज़न अवार्ड होना, तो फिर से चेंज हो गया डेटा. तो क्वालिटेटिव को क्वांटिटेटिव में कन्वर्ट किया जा सकता है, तो उससे आसानी हो जाती है. आपकी मार्कशीट पे ये थोड़ी लिखा होता है आपने उस कॉपी में क्या लिखा था, उस कॉपी में आपने ये लिखा था, उस कॉपी में ये सब नहीं ना. दिस इज़ नॉट पॉसिबल ना. वी हैव प्रोसेसेस द डेटा. तो ये भी एक तरह की स्टेटिस्टिक हो गई, एक तरह का कन्वर्जन हो गया. क्वालिटेटिव डेटा को हमने क्वांटिटेटिव में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है. और उस तरह से सो दैट इट कैन बी इजीली प्रिंटेड ऑन योर मार्कशीट.
और जब आप इंटरव्यू में जाएंगे तो वो ये थोड़ी देखें हमने कॉपी में क्या लिखा था, दे विल सी योर मार्क्स, द मार्क्स हैव बीन अवार्ड इन द डिफरेंट सब्जेक्ट. इफ़ दे वॉन्ट टू चेक योर नॉलेज इन द सब्जेक्ट, दे विल सी योर सब्जेक्टिव मार्क्स, और वो इंटरव्यू भी लेंगे उसी के अकॉर्डिंग, उस तरह से वो चेक करेंगे. सो मार्क्स में डेटा किस फॉर्म में लिखा है, क्वांटिटेटिव फॉर्म में लिखा है, क्वालिटेटिव को क्वांटिटेटिव फॉर्म में चेंज करके एग्जामिनर मार्क्स देता है, और दैट मार्क्स हैव बीन प्रिंटेड ऑन द मार्कशीट. इस तरह से दीज आर टू टाइप्स ऑफ डेटा, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव. दिस द स्कोप इन द वेरियस एरिया, द स्टेटिस्टिक्स हैव द स्कोप इन द स्टेट. ओके, स्टेटिस्टिक्स अलग अलग फील्ड में दी जाती है. किसी भी कंडीशन को आपको एनालाइज करना है, कोई भी प्रॉब्लम है, दैट यू कैन डिफाइन द स्टेट ऑफ द एवरी प्रॉब्लम इन द फील्ड ऑफ इकोनॉमिक्स. इकोनॉमिक्स पॉलिसीज, इकोनॉमिक्स हम देखते हैं, फिनेंशियली हम देखते हैं कि कोई भी पॉलिसी बनाते हैं, कोई भी प्लान है, घर में भी प्लान करते हैं, तो हम देखते हैं कि वो इकोनॉमिकली फेवरेबल है या नहीं है. जो भी टेस्ट वेरिफिकेशन इकोनॉमिक पॉलिसीज, इट इज़ यूज इन द गवर्नमेंट टू चेक द गवर्नमेंट पॉलिसीज. सो देर इज़ अ लार्ज एप्लीकेशन, ह्यूज एप्लीकेशन ऑफ स्टेटिस्टिक्स इन ऑल द एरियाज. अंडरस्टैंडिंग एंड स्टडी ऑफ द इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, वॉट आर द इकोनॉमिक प्रॉब्लम, वॉट फाइनेंशियल प्रॉब्लम वी आर डीलिंग, वाटर प्रॉब्लम और एनी प्रॉब्लम. सो हम लोग देखते हैं कि कहाँ पे क्या करना है, किस में कितना फाइनेंशियल लॉस हो सकता है, कितना हमारा फाइनेंशियल बजट, कितना हाउ मच वी कैन, कितना हम उस पर एक्सपेंडिचर कर सकते हैं, ये सब चेक करने के लिए हम स्टेटिस्टिक्स का यूज़ करते हैं. इकोनॉमिक प्लानिंग करने के लिए, इकोनॉमिक प्लानिंग प्रायर प्लानिंग करते हैं हम कि हम ये प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट कर सकते हैं कि नहीं, हमें कोई डैम बनाना है तो उसमें कितना खर्च आएगा, कितना लॉस होगा, कितना प्लांट्स को हमें हटाना पड़ेगा वहाँ से, हाउ मच डिफॉरेस्टेशन वी हैव टू डू टू मेक द डैम. इकोनॉमिक प्लानिंग कोई भी करेंगे तो उसमें हम देखेंगे, पहले स्टेटिस्टिक एनालिसिस कर लेंगे, कंप्यूटर में एनालाइज कर लेंगे, हाउ मच लॉस विल बी देयर, हम उस एरिया में प्लांट्स काटेंगे तो कितना लॉस होगा, और वहाँ पर डैम बनाना है तो दिस थिंग वी कैन डू. मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम एंड कंपोनेंट्स, नेशनल इनकम को एनालाइज करना है, अलग अलग वो होते हैं जीडीपी और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मेजरमेंट होती है नेशनल इनकम को देखने के लिए, और ग्रोथ और बिजनेस में एनालिसिस के लिए यूज़ होता है, बिजनेस मैनेजमेंट इंडस्ट्री में यूज़ होता है. इंडस्ट्री वाले नेशनल इनकम मतलब जो गवर्नमेंट कैलकुलेट करती है वहाँ पे यूज़ होता है. आपका एक फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग होता है, वित्त मंत्रालय, वहाँ पर ये सब चीज़ें होती हैं. बिजनेस मैनेजमेंट ऑफ इंडस्ट्री तो प्राइवेट वाले वो भी अपना देखते हैं सब, कि हम किस प्रोडक्ट को बनाना चाहिए, किसको नहीं बनाना चाहिए, किस में फाइनेंशियल बेनिफिट है, किस में नहीं है. सोशल साइंसेज, नेचुरल साइंसेज, वहाँ पर भी काफ़ी यूज़ है. आपने देखा होगा देर आर द डिफरेंट स्कीम्स ऑफ द गवर्नमेंट, स्वच्छ भारत और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्कीम्स. सो दे यूज टू डू द स्टेटिस्टिक्स फॉर दैट, कि ये कितनी स्कीम हमारी कितनी सक्सेसफुल है. ठीक है, कोई भी स्कीम हमारी कितनी सक्सेसफुल है, कोई भी स्कीम, उसका एनालिसिस किया जाता है कि हमने सोसाइटी में स्कीम लाई थी, गवर्नमेंट पॉलिसीज लाई थी, वो कितना सक्सेसफुल रही, कितने लोगों ने ये कराया, कितने लोगों ने वैक्सीन लगवाई, हाउ मच हैव बीन टेकन वैक्सीन्स, किस एरिया में कम है, किस एरिया में किस तरह की पॉपुलेशन है, इस तरह से. तो अब वो कोविड पे एनालिसिस कराएंगे, कहाँ कहाँ कितने कितने लोगों ने वैक्सीन लगवाई, तो ये अलग अलग एनालिसिस ऑफ द कर सकते हैं हम, बिकॉज वी आर डीलिंग विद अ लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा. सो स्टेटिस्टिक्स इज रिक्वायर्ड हियर, बायोलॉजी एंड मेडिसिन, सो इट इज़ ऑलवेज रिक्वायर्ड इन द क्लिनिकल एंड फॉर्मेटिक क्लिनिकल डेटा, कितने पेशेंट हैं, कितने नहीं हैं, कितने कैंसर के पेशेंट हैं, कितने टीबी के हैं, टीबी की एनालिसिस होती है, सभी में होता है, इट इज़ डन इन ऑल द टाइप्स ऑफ डिजीज, बायोलॉजी एंड मेडिसिन, तो मेडिसिन की फील्ड में. सो गवर्नमेंट ऑल्सो कैरी आउट दिस. ICMR एक इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च, दे यूज टू डू द रिसर्च ऑन द डिजीज. देर द डेटा बेस इज ऑल्सो क्लिनिकल इंफॉर्मेशन के लिए, क्लिनिकल ट्रायल वाले डेटा बेसिस भी हैं, अलग अलग टाइप के डेटा बेसिस होते हैं, फ्रॉम वेयर वी कैन गेट द इंफॉर्मेशन अबाउट द मेडिसिन, मेडिसिनल डेटा, ड्रग्स डेटा अबाउट द ड्रग्स, और कोई भी डिजीज़ है उसका डेटा हमें देखना है तो हम क्लिनिकल ट्रायल देख सकते हैं, जाके गूगल में टाइप करेंगे तो आपको मिल जाएगा, यू विल गेट एवरी थिंग. और आप देख सकते हैं डेटा भी है इसका, दे द डेटाबेस ऑफ फूड
फूड कंपोनेंट, फूड केमिकल्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के फूड विटामिन होते हैं, उन सबका भी डेटाबेस बना हुआ है. यू कैन सर्च ऑन द इंटरनेट, डेटाबेस पे सब कुछ अवेलेबल है. कौन सा है, जैसे कैटेकिन है, कैटेकिन इज द नेम ऑफ एंटीऑक्सीडेंट दैट इज फाउंड इन द एप्पल. और किस किस में होता है, सब कुछ आपको मिल जाएगा. उसमें कौन कौन से फूड कंपोनेंट होते हैं, ग्रेप्स के अंदर क्या होता है, किस में क्या क्या होता है. तो डे आर द नेम्स ऑफ द डिफरेंट एंटीऑक्सीडेंट का डेटाबेस आप सर्च कर सकते हैं. यू कैन सर्च अबाउट द एंटीऑक्सीडेंट डेटाबेसेस, न्यूट्रिएंट डेटाबेसेस ऑन द इंटरनेट, और वहाँ पे आपको उसकी स्टैटिस्टिक्स मिल जाएगी. जो भी डेटा है पहले आपको फैक्ट उसके मिल जाएंगे सारे, ठीक है. और भी देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ एनवायरमेंटल प्रॉब्लम, एनवायरमेंटल प्रोडक्शन ऑफ फूड, फूड क्रॉप्स. So we will get this information on the website of FAO, Food Agriculture Organization. तो उसकी फैक्ट शीट होती है. तो फैक्ट शीट यू कैन स्टडी FAO, Food Agriculture Organization. So you can get the all the data. Statistics is required in all the field because we are dealing with a huge amount of data. So this is the required thing. This is a function of the statistics like preciseness देता है. उससे हमें क्या पता चलता है, प्रिसाइज वैल्यू भी पता चलती है, डेफिनेटनेस की ये होता है कि नहीं होता है. सिंप्लीफिकेशन ऑफ लार्ज वॉल्यूम एंड कॉम्प्लेक्स डेटा इन अंडरस्टैंडेबल फॉर्म. लार्ज डेटा को हम सिंप्लीफाई करके देखते हैं. इफ़ वी हैव द कॉम्प्लेक्स डेटा 2 file, 3 file, 100 file, सो दैट डेटा वी कैन इजिली विजुलाइज इन द फॉर्म ऑफ ग्राफ, हिस्टोग्राम, चार्ट, पी चार्ट. You cannot remember the data, but you can remember the graph, you can remember the picture. In this lecture, I do not have any picture, but if I will show you the picture, you will easily remember that picture. Simplification of large or complex data in the graphical form. So, graphical form mein easily aap this ko observe kar le. Like rainfall ka data hai, agar main aapko graph ki form mein dikhaungi, easily you will remember ki wo bird right keep on decreasing or increasing. कंपेरिजन कर सकते हैं, वी कैन डू द कंपेरिजन अमंग द डेटा ऑफ द डिफरेंट ईयर्स, रेनफॉल ऑफ द डिफरेंट 5 years, 2018, 2019, 2020. अगर आपको डेटा देखना है तो आप FAO की साइट पे जा सकते हैं, FAO, फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन. वहाँ पर क्या है, क्रॉप का डेटा, अलग अलग डेटा आपको मिल जाएगा, ठीक है. फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज, इट फंक्शन इन द फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसी इज फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज आर not possible without statistical analysis. So we need to have the prior statistical analysis for making policies. Samjha, business forecasting, हम forecasting करते हैं कि ये हमारा product बिक सकता है, तो क्यों, what is the fact behind that, कि पहले ऐसा हुआ था. अब वो जो company में जो होते हैं उनके R&D में काम करते हैं scientists, वो बताते हैं कि हमने इस साल में ये experiment, ये वाला product लाए थे तो ऐसा हुआ था. तो this may happen. Business forecasting means future में क्या हो सकता है, प्रिडिक्शन करना. अभी पहले ये हुआ था लास्ट ईयर, तो हम ये चेंज करके दूसरा निकालें तो ऐसे हो सकता है. जिसमें हैपन कि कोई उनकी शॉर्ट कमिंग है उसको दूर करके दूसरा ला सकते हैं. तो बिजनेस फोरकास्टिंग में भी स्टेटिस्टिक का यूज़ है. लाइक कोविड के टाइम में क्या है, सारे बिजनेस क्या है, सब जा रहे हैं. सो लग्जरी आइटम, लाइक लग्जरी आइटम जो है, लग्जरी आइटम का बिजनेस है, दैट विल नॉट फ्लॉरिश, it will go down. The people will not be able to purchase the luxury items because they are not moving outside. अभी उन्हें इस समय interest नहीं है. तो इस time में, in the period of COVID pandemic, luxury item, the business of the luxury item will go down. लेकिन other business जैसे IT, computer, this will grow. This will flourish. क्योंकि ये क्या कर रहा है, facilitate कर रहा है. तो business forecasting इस तरह से की जा सकती है कि वॉट इज़ द कंडीशन, कंडीशन क्या है, आजकल की कंडीशन क्या है. हमेशा ये कंडीशन नहीं रहेगी, पर अभी क्या है, अभी 2-3 years में ये कंडीशन है. तो बिजनेस फॉरकास्टिंग कंपनीज डू द एनालिसिस अकॉर्डिंग टू दैट कि इसमें किस चीज़ का बिजनेस चलेगा, किसका नहीं चलेगा. फ्रेमिंग एंड टेस्टिंग हाइपोथेसिस, हमें कोई चीज़ मन में आती है, हम टेस्ट करना चाहते हैं, तो हम कर सकते हैं. वी कैन फ्रेम अवर, वी कैन डिज़ाइन डेली. हम लोग क्या करते हैं, अपने मन में एक्सपेरिमेंट करते हैं, बनाते हैं ना प्लान, बट वी डोंट एग्जीक्यूट. वी यूज टू प्लान, वी यूज टू थिंक, वी यूज टू प्लान, बट वी डू नॉट एग्जीक्यूट आवर प्लान. तो आपको क्या करना है, यू हैव टू फ्रेम योर थॉट्स. हम दिन भर में सोचेंगे ना, हम ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, लेकिन जितना आप सोचते हैं उसके 50% भी नहीं कर पाते. तो वी हैव टू फ्रेम द थॉट्स. हमें एक फ्रेमिंग करनी चाहिए, फिर हमें क्या करना चाहिए,
प्लान करना चाहिए दैट वी हैव टू एग्जीक्यूट अवर एक्सपेरिमेंट. एग्जीक्यूट करते हैं, जैसे हम मार्केट जाते हैं ना, हमें जाना है नहीं जाना पहले हम मन में सोचते हैं और फिर हम जाते हैं बाहर, हमें क्या परचेज करना है, तो हम एक प्लान बनाते हैं. फिर जहाँ पे भी हमें चीप प्रोडक्ट मिलते हैं हम सर्च करते हैं कहाँ पे मिल सकता है, वहाँ हम जाते हैं. सो दैट इज़ अवर हाइपोथेसिस कि वहाँ जाके हमें सस्ता मिलेगा. तो हमें ये क्या होती है, ये हमारी एक हाइपोथेसिस होती है, पर कभी कभी होता है वो ट्रू नहीं निकलती है. तो उसके लिए प्रायर एनालिसिस कर लेंगे तो और अच्छा रहता है, अपने फ्रेंड से पूछेंगे. और कुछ आपकी टेस्टेड होती है, ऑलरेडी टेस्टेड हाइपोथेसिस, जैसे कि आपको खाना खाना है, आपको टेस्ट नहीं करना है. क्यों, खाना आपको बना बनाया मिल जाता है घर पर, आपको कुछ नहीं सोचना उन कामों के लिए. आपको नहाना है, सब कुछ बाथरूम में रखा, जाके हम नहा लेंगे. तो दैट ऑलरेडी वो प्रूव्ड है वो चीज़ें, क्योंकि वो सब दूसरों ने करके रखा हुआ है आपके लिए. लेकिन जब भी आप कुछ नया करेंगे तो उसके लिए आपको प्लान करना पड़ता है. आपको किसी नए शहर में जाना है तो आप क्या करेंगे, पहले पता करेंगे उसका, फिर प्लान करेंगे तब आप. ऐसे आप नहीं जा सकते, विदाउट प्लानिंग यू विल नॉट डू दैट वर्क. लेकिन जो आप घर पे करते हैं उसके लिए आपको प्लान नहीं करना. क्यों, ऑटोमेटिकली वो प्लान में है, दूसरे लोग कर रहे हैं कुछ काम आपके लिए तो वो प्लान में है, टेस्ट ही रहे वो आपके. और कहीं कहीं आपको हाइपोथेसिस को टेस्ट करना पड़ता है. कैसे, जैसे कि आपको न्यू कंट्री में जाना है तो आप सारी चीज़ें करेंगे उसके लिए, पूरा आप हाइपोथेटिकली प्लान करते हैं, फिर आप उस हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं. हम दूसरे शहर जाते हैं पढ़ने के लिए तो हमें सब कुछ करना पड़ेगा ना, तो उसके लिए हम पूरी इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं. तो वो भी हमारा एक्सपेरिमेंट ही होता है. एक हम पॉलिसी, एक हाइपोथेसिस बनाते हैं कि हम क्या है, हम यह एमएससी फूड न्यूट्रिशन पढ़ने आए हैं. तो क्यों पढ़ने आए हैं, कुछ हाइपोथेसिस होगी ना आपके अंदर कि हमें ये बनना है, हमें वो बनना है इसलिए. और अब आप इसको स्टडी कर रहे हैं और इस तरह से अपनी हाइपोथेसिस को टेस्ट भी कर रहे हैं साथ साथ, कि हम ये वाले पेपर पढ़ लें और ये प्रोजेक्ट कर लेंगे तो हमें इस वाली कंपनी में जॉब मिल जाएगी. तो ये सब आपकी हाइपोथेसिस होती हैं. लेकिन प्रूव कब होंगे, जब आप एक्चुअली प्रैक्टिकल करेंगे, कुछ प्रोजेक्ट करेंगे और कुछ प्रैक्टिकल करते हैं तब आपका एक्चुअल कुछ डेटा निकल के आता है, दैट इज़ रियल स्टैटिस्टिक्स. देन यू विल गेट द रियल फैक्ट. जब आप प्रैक्टिकल एक्सपोजर मिलता है आपको, तब आपको रियल फैक्ट समझ में आता है उसके कि क्या होता है. अभी क्या होता है, एवरीथिंग विल गो ऑन द प्लान, बट प्लान यू हैव टू टेस्ट. इफ यू आर प्लानिंग, यू नीड टू टेस्ट इट, यू नीड टू डू द प्रैक्टिकल, है ना. यू हैव डन द लोट ऑफ स्टडीज एट योर ग्रेजुएशन, बट नाउ इट्स द टाइम, यू नीड टू टेस्ट एवरीथिंग जो भी आप कर रहे हैं. लेकिन आपको डिसीजन लेना होगा कि हमें क्या, व्हाट इज़ माई टारगेट, वेयर वी हैव टू गो, अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव टू प्लान कि वॉट वी वॉन्ट टू डू इन अवर फ्यूचर. सो फॉर दैट यू हैव टू मेक योर एजुकेशन प्लान. यू कैन टेस्ट योर एजुकेशन प्लान. प्लान बनाते हैं हम और फिर हम उसके अकॉर्डिंग प्रैक्टिकल करते हैं. प्रैक्टिकल नॉलेज वी शुड हैव, जिस भी एरिया में हम काम करना चाहते हैं वी शुड हैव द प्रैक्टिकल नॉलेज ऑफ दैट. किसी भी तरह से आप उसको कर सकते हैं, ठीक है. सो दिस वाज ऑल अबाउट टुडे. वी हैव स्टडीड द इंट्रोडक्शन एंड डेफिनेशंस ऑफ द स्टैटिस्टिक्स एंड द बायो स्टैटिस्टिक्स एंड द डेफिनेशंस गिवन बाय द डिफरेंट एंटिटीज. वी हैव ऑल्सो स्टडीड अबाउट द स्कोप ऑफ द स्टैटिस्टिक्स एंड फंक्शंस. ओके, सो लेक्चर हैज बीन प्रिपेयर्ड यूजिंग द टेक्स्ट बुक बी अन्नादुराई, टेक्स्ट बुक ऑफ बायो स्टैटिस्टिक्स, न्यू एज इंटरनेशनल पब्लिशर. सो ओके, in that book I have not got any reference, so because I have used that book so I have given this name. This lecture will be uploaded on the YouTube. Okay, do you have any question, are you all here, do you have any question, you can ask. Do you have any question? Hey, if you have any question you can ask. Any question? Do you have any question? You can ask here. No. जोर से बोलो. Raise your voice. Raise your voice. No. Okay. Have you understood everything? Yes. ओके, ठीक है. नाउ द लेक्चर इज ओवर.